कि इसके अंदर, इस थाली के अंदर स्वाद नहीं, हमारा कल्चर है, ट्रेडिशन है। और कई लोग कहेंगे यार ये क्या व्लॉग बना दिया। ये भाई ये व्लॉग भी उतना ही ज़रूरी है जितने कि बाकी सब हैं। ठीक है, सिर्फ मज़ा मस्ती और घूमना नहीं होता है। ये अपने कल्चर को आगे से आगे कैरी फॉरवर्ड करने के लिए एक तरीके से कह सकते हैं मैं लोगों को एनकरेज कर रहा हूँ। What is up guys and welcome back to the PCB Vlogs। और PCB Vlogs के एक और नए वीडियो में आप सभी का फिर से स्वागत है। आवाज़ थोड़ी अजीब सी आ रही है क्योंकि अभी भी मैं उठा हूँ और चाय पी रहा हूँ संडे मॉर्निंग की। जी हाँ, आज संडे मॉर्निंग है और काफ़ी लोग मुझसे पूछते हैं कि यार भाई आप कहाँ रहते हो। तो भाई मैं जोधपुर राजस्थान का रहने वाला हूँ और हमारे यहाँ पे कल ठंडे हैं। और यार मैं तुम लोगों को थैंक यू बोलना चाहूँगा क्योंकि लास्ट वाला जो मेरा वीडियो था ना, वो एक एक्सपेरिमेंटल वीडियो ही कह लो। बस कुछ ना कुछ नया करने का मन में आता है तो कर डालते हैं यार। उसमें मैंने गार्लिक ब्रेड स्टिक बनाए थे घर पे और वो बहुत अच्छे बने थे। जिसने वो वीडियो नहीं देखा, ऊपर आई बटन में आ रहा होगा या फिर देख लेना यार चैनल पे जाके। कई बार ये जो ऊपर जो आई बटन आता है ना, इसमें मैं देना भूल जाता हूँ। जोधपुर में कल ठंडे है, ठंडे का जिसको मतलब नहीं पता है यानी कि शीतला अष्टमी। और शीतला अष्टमी के दिन बहुत सारी चीज़ें जो मेरी फेवरेट है वो मम्मी बनाती है। एक दिन पहले बना ली जाती है और अगले दिन उनको खाया जाता है, इसलिए उसको ठंडे बोलते हैं। और आज बहुत सारी तैयारी होने वाली है खाने की। अगर किसी ने वो नहीं देखा है कि मम्मी की थाली कैसे वो तैयार होती है, पूरी थाल में कितना सारा मतलब सब कुछ मम्मी बनाती है, वैसे तो मैं इस वीडियो में भी थोड़ा बहुत बताऊंगा। लेकिन किसी को नहीं देखना था ना, वो भी आई बटन में आ जाएगा। नहीं तो प्रमिलास कुकबुक चैनल पे जाके देख लेना भाई, क्योंकि आई बटन में तुमको पता है कभी कभी मैं भूल जाता हूँ डालना। लेकिन कोशिश पूरी करूंगा कि आपकी बार जो बोल रहा हूँ मैं फटाफट उन जगहों पर ये आई बटन डाल दूँ। जैसे कि आप सबको पता ही कि यार अपने राजस्थान में भी अब जैसे कि मूवी थिएटर्स हो गए या फिर कोई इवेंट्स हो गए या फिर स्कूल कॉलेजेस हो गए, सबका 30 मार्च तक सबको बंद कर दिया गया है, डिले कर दिया गया है कोरोना वायरस के चलते। तो यार थोड़ा बहुत अपना हाइजीन का भी ध्यान रखा करो। और एक वीडियो मैंने इसके ऊपर बनाया था इन्फॉर्मेशन देने के लिए कि आखिर ये है क्या, हम इसे कैसे प्रिवेंट कर सकते हैं। वो भी यहाँ पे आई बटन में आ रहा होगा, बहुत सारे आई बटन दे दिए, याद रखना पड़ेगा दोस्तों। बाकी जीवन में रंगीन ही है दोस्तों, थोड़ा सा अपना ध्यान रखो। और चलो मैं शांति से चाय पी लेता हूँ। जैसा कि मैंने बोला था कि शीतला अष्टमी की में बहुत सारी चीज़ें बनाती है मम्मी, और सुबह हो चुकी मम्मी भी चाय पी रही है। तो देख लो यार, स्टार्ट कर दिया है। और ये हैं हमारे कुमटिए, इनका भी प्रोसेस बड़ा खतरनाक होता है। भिगो के रखे हैं और फिर इसमें इस तरह से पानी भर जाता है। और फिर लेकिन ये प्रोसेस हर कोई नहीं करता है, सब जने इसको ऐसे ही बना लेते हैं। तो आप देख सकते हैं कि इसके अंदर मैं देखो दिखाती हूँ आपको, ये देखो ये ऐसे दबाते हैं तब इसमें से पानी निकलता है। तो ये जो पानी की मात्रा होती है जब इसको हम बनाते हैं तो वो ज़्यादा दिन तक नहीं रह पाते। और यदि हम इसको इस तरह से छील लेते हैं तो पानी होता है इसके अंदर, वो भी निकल जाता है। और ये देखो हमारे कुमटे कितने अच्छे हो गए। तो इससे सब्जी का भी रूप आता है। सब्जी देखने में, खाने में तो स्वादिष्ट लगती है, देखने में भी अच्छी लगती है, लेकिन ये थोड़ा मेहनत का काम होता है। वैसे ज्यादातर लोग ऐसे नहीं करते, हलवाई वगैरह भी सब ऐसे ही डाल देते हैं इसको। ये रही मेरी फेवरेट सब्जी इन मेकिंग। ये बनेगी तब भी बताऊंगा। कैर कुमटिया बन रहे हैं। अभी ये क्या हो रहा है ये बताएगी मम्मी, क्या हो रहा है भाई? इसको हमने हल्दी के पानी में भी काफी 3-4 बार मैंने पानी से धो लिया था। कैर कुमटिया और सबको अलग अलग धोया, फिर कैर और सांगरी को भिगोया और कुमटे को अलग, क्योंकि उसको छीलते हैं। और फिर इसको सुबह 1-2 बार फिर धो के मैंने और हल्दी के पानी में भिगोया था। उससे देखो आप इसका रूप कितना अच्छा है। नहीं तो आप देख सकते कि सांगरी और सब कितने काले होते हैं और अब देखिए इसका रूप कितना चेंज हो गया है। मैं इसी वजह से पूछ रहा हूँ क्योंकि मैंने हलवाइयों की जब भी शादियों में बनाते हैं बिल्कुल काली काली सी बनती है, लेकिन इसका तो रंग बिल्कुल मतलब क्या बोलूं, फेयर एंड लवली लगा के निकल रही है पानी। फिर एक बार इसको उबाला दे दिया, फिर 2-3 उबाले से ये अच्छी सॉफ्ट हो जाती है और सब्जी हमारी अच्छी बनती है। तो चलो जब बनेगी और दिखाऊंगा। Feel the waves cut through me, hypnotized by the sounds I'm breathing in. Hold tight, chemicals collide. Hold tight, hold tight. Dripping lights paint the skies, all because of you. Dripping lights paint the skies, only you can make me move. You can make me move. Can make me
होप आप लोगों ने ये शॉर्ट भी बहुत इंजॉय किया होगा, और जो आगे आगे जो चीज़ें बनेगी ना भाई, मैं सारे शॉर्ट डालने वाला हूँ। अब पहले मैं उन लोगों को जवाब दे दूँ जो कहने वाले हैं कि भाई यार वहाँ पे व्लॉग किया करो, वो करा करो, यार ये क्या चीज़ बता रहे हो। तो देखो यार, जैसे जीवन के अंदर अलग अलग कलर्स होते हैं ना, और इमोशंस भी अलग होते हैं, कभी आप खुश होते हो, कभी आप ये होते हो, वो होते हो। तो भाई व्लॉग चैनल मैंने स्टार्ट ही इसलिए किया है कि काफ़ी पॉजिटिव चीज़ें भी मेरे थ्रू, मतलब थोड़ी सी भी अगर स्प्रेड हो पाए ना तो हो जाए, और अलग अलग चीज़ें आप लोगों के साथ मैं शेयर कर सकूँ। अब मैं बता देता हूँ कि यार इस चीज़ पे मैं वीडियो क्यों बना रहा हूँ, उसका बहुत बड़ा कारण है यार दोस्तों, बचपन से मैं यही देखता हुआ बड़ा हूँ। हम इंतज़ार करते हैं कि कुछ इस तरह का फेस्टिवल आए, ये कहर कुमटिया हो गए या फिर ये मतलब ठंडा खाएंगे, इसका भी एक बहुत अलग मज़ा है, और जिसने भी खाया ना उनको बताने की भी ज़रूरत नहीं है, वो लोग श्योरली इंजॉय करते होंगे। और जो लोग पहले यहाँ पे जैसे रहते थे, काम के सिलसिले में बाहर गए, बाहर बस गए, बाहर रहते हैं, अपने घरों से दूर रहते हैं ना, तो यार भाई सिर्फ ऐसा करा करो कि स्टेटस में मत डाला करो कि ये चीज़ हम मिस कर रहे हैं, वहाँ पे बनाओ भाई, टाइम निकाल के बनाओ, बहुत मज़ा आएगा। ये सब चीज़ें मतलब मुझे तो ऐसा लग रहा है आने वाली जो जनरेशन होगी ना, उन लोगों को तो शायद पता भी नहीं होगा, या भूल चुके होंगे, या बनाना बंद कर देंगे, क्योंकि आज के टाइम में इतनी, कहते हैं ना कि इतनी, वो क्या यहाँ पे बोलते हैं, माथा फोड़ी कोई नहीं करता, लोड कोई नहीं लेता कि इतनी सारी चीज़ें हम घर पे बनाएं, क्योंकि जोमेटो और स्विगी ने उनको थोड़ा सा तो आलसी कर दिया। गाइस, बात सुनने में जो लोग आलसी नहीं है ना, वो अपने दिल पे मत लेना, लेकिन ये बात बिल्कुल कड़वा सच है, ये किया है, ये चीज़ हुई है। मोस्ट प्रोबेबली आने वाली जनरेशन को तो पता भी नहीं होगा कि ठंडे क्या होते हैं, शीतलाष्टमी क्या होती है, वो सब कुछ भूल चुके होंगे फॉर श्योर। जिस तरीके का माहौल बदल रहा है, कई लोग इतने आलसी हो गए वो चीज़ करना भी नहीं चाहते हैं। तो यार उस चीज़ का स्टेटस डालने से अच्छा है कि उस चीज़ को ट्राई करो, थोड़ा सा अपनी ज़िंदगी में टाइम निकालो, क्योंकि ये कुछ ऐसी चीज़ें हैं ना भाई, मतलब मेरे तो दिल के बहुत करीब है। और जो लोग मेरी बात को सुन रहे होंगे और समझ रहे होंगे ना, रिलेट कर पा रहे होंगे ना, प्लीज़ मुझे कमेंट करके बताओ, तुम लोगों को अगर इस तरीके के छोटे मोटे त्यौहार जब आते हैं और घर पर ये सब चीज़ें बनती है, तो तुम लोगों को कैसा लगता है। भाई मेरी तरफ से छोटी सी कोशिश यही रहती है कि पॉजिटिव सा मैसेज दे पाऊँ, और थोड़ी बहुत चीज़ें ना आगे मेरे थ्रू भी, मैसेज के थ्रू भी जा सके। ऑलराइट, ये देख लो यार, क्या सांगरी बन गई है, द मोस्ट फेवरेट सब्जी ऑफ माइन तैयार हो गई ठंडों की। अब आगे जो जो बनता है ना, वो भी मैं आप लोगों के साथ शेयर करूंगा, देखते जाओ, मजे लेते जाओ देख देख के, और अपने घर पे भी बनाओ। तो हमें अब ये क्या हो रहा है, ये कर क्या रहे हैं अपन, थोड़ा कुछ बताओ तो सही, ये क्या चीज हो रही है, सेकंड चीज क्या है ये कोरमा भिगो रही हूँ, कोरमे के पराठे के लिए। अच्छा, एक कोरमे का पराठा बन रहा है, मतलब बन रहा नहीं, मतलब भिगोएंगे, थोड़ा सा सॉफ्ट हो जाएगा, फिर आटे में डाल के आटा गूंदेंगे। थर्ड आइटम क्या बना रहे हैं मम्मी अपन, राब बाजरे के आटे की राब बन रहा है, कोरमा भिगो दिया गया है। तो अब मैं दिखा देता हूँ उसको मथते क्या। Can make me दोस्तों, ये जो दाल तुम जार से टपकती हुई देख रहे हो ना, ये मेरे लिए द मोस्ट फेवरेट दही बड़े जो होते हैं ना, ये उसके लिए पीसी गई दाल है। और मैं एक बार फिर से बता दूं, मैं बाहर के कहीं के दही बड़े छूता तक नहीं हूँ, सिर्फ और सिर्फ घर के ही दही बड़े खाता हूँ, मुझे यही पसंद है। so alive, make it last forever. Stop and मम्मी इतनी मेहनत करके क्यों घोट रहे हो भाई, इससे क्या होगा, क्या कर रहे हो, ये बाइसेप्स वाइसेप्स बन जाएंगे क्यों? दाल को फेंटने से दही बड़े सॉफ्ट बनेंगे। अच्छा यूं, तो ये हाथों से ही करना पड़ता है ऐसा, मेहनत लगती है, ये बहुत मेहनत का काम है। मुझे तो ये सब कुछ बनाने में मेहनत का ही काम है। die. Yeah, I'm surrendering. Hold tight. Chemicals collide. Hold अब क्या कर रहे हैं ये? अब ये कोरमे की पूरी का आटा उसन रही हूँ मैं, जो कोरमा भिगोया था ना, वो आटे में मिला दिया, थोड़े मसाले, सूखे धने सब। अच्छा, कोरमे की पूड़ी के अलावा और भी कुछ दिख रहा है मुझे वहाँ पे, वो भी आटा लगा हुआ है। ये टाइट आटा है, इससे गोल वाली पूड़ी बनाएंगे। अच्छा। और ये थोड़ा सा रोटी चपाती का आटा लगा दे, जिससे हम पराठे बनाएंगे सादे। ओके, तो मतलब यहाँ पे मैं 3 तरीके के डो यानी कि गूंथे हुए आटे देख पा रहा हूँ। और भी कई तरह के बनते हैं, बेसन के, दाल के। तो फिलहाल तो अपन पास यहाँ 3 मैं वैरायटी 3 तो तरह के मौजूद बना है। tight. रही हूँ। Hold tight. Dripping lights paint the skies, all because of you. Dripping lights paint the skies, only you can make me move. You can make me move.
सकते हो यार, दही बड़े के बड़े बन चुके हैं। एक करके सारी चीज़ें बनती जा रही है और अब समय है तले गुले का, यानी कि जो हम साइड में जो चीज़ रखते हैं ना खाते समय, कभी खींचिया, कभी पापड़, कभी सलेवड़े या फिर कभी आलू की चिप्स। भाई इनका स्वाद अलग ही होता है। एक बार आप खाना शुरू कर दो ना तो हाथ नहीं रुकता। बस वो मेरी फेवरेट चीज़, मतलब सब सोच रहे होगे कि यार हर चीज़ फेवरेट। भाई ये सारी चीज़ें मेरी घर पे बनी हुई सारी चीज़ें देसी मेरी फेवरेट ही होती है। अब देखते हैं उसका स्लो मोशन एंजॉय करो, क्या निकल के आएगी तेल में। Hold tight, hold tight, hold tight. Dripping lights paint the skies, all because of you. Dripping lights paint the skies, only you can make me move. You can make me move. मम्मी तो ये क्या बन रहा है भैया अब? आलू बन रहे, जीरे वाले सूखे आलू। जीरे वाले सूखे आलू। अच्छा, तेल वेल गरम हो गया मतलब है। Can make me move. You can make me move. Can make me. बन रहे हैं कुरकुरे मजेदार पराठे और आलू की सब्जी तैयार है, देख सकते हो। पराठे सज रहे हैं और थोड़ी देर में पूड़ियाँ भी बनेगी। क्या बन रहा है भाई बताओ, थोड़ा सा अपडेट तो दे दो आप भी। कोरमे के पराठे, कोरमे की पुड़िया। देख लो भाई, कोरमे की पुड़ियाँ सिक रही है और थोड़ी बहुत बन भी गई। इसके बाद किसका नंबर है? ये पराठे बन गए, कढ़ाई वाली पुड़िया। चलो ये दोस्तों अब बन रही है नॉर्मल वाली पुड़ियाँ। देख लीजिए क्या फुली फुली पुड़ियाँ बन रही है, काफी तो ये बन भी गई है। Can make me move. Can make me. मम्मी ये कौन सा हलवा बन रहा है अब? ये गुड़ का है हलवा, अच्छा जो भोग लगाएंगे उसके लिए बना रही हूँ मैं। अच्छा, तो इसका मतलब भोग लगेगा शीतला अष्टमी पे, है ना? भोग और भी कई ठंडी चीजें रखते हैं ना, राब है, दही है, और भी रखते हैं पूड़ी वगैरह, और साथ में ये हलवा। उधर उधर क्या हो रहा है? वो चावल बॉईल हो रहे हैं, उसका गरबा बनाऊंगी मैं। उबल रहे हैं चावल, उबाले हुए। तो मतलब एक और चीज। हाँ, So alive, make it last forever. Stop in time, yeah, I'm surrendering. Hold tight, chemicals collide. Hold tight, hold tight. Dripping lights paint the skies, all because of you. ऑलराइट गाइस, थाली तो देख ही रहे होगे बिल्कुल। ये नेक्स्ट डे है, आज ही वो दिन है ठंडे का और शीतला अष्टमी का। कल आपने सब कुछ ये बनते हुए देखा था, अब ये देख लो यार, ये इतनी सारी चीज़ें बना दी है मम्मी ने। तो बस मैं ये कहना चाहूँगा कि इसके अंदर, इस थाली के अंदर स्वाद नहीं, हमारा कल्चर है, ट्रेडिशन है। और कई लोग कहेंगे यार ये क्या व्लॉग बना दिया। ये भाई ये व्लॉग भी उतने ही ज़रूरी है जितने कि बाकी सब हैं, ठीक है। सिर्फ मज़ा मस्ती और घूमना नहीं होता है, ये अपने कल्चर को आगे से आगे कैरी फॉरवर्ड करने के लिए एक तरीके से कह सकते हैं मैं लोगों को एंकरेज कर रहा हूँ। करना नहीं करना तो यार तुम लोगों के हाथ में। चलो फटाफट से थाल का एक बार देख लेते हैं इसमें क्या क्या सजा हुआ है। तो सबसे पहले शुरू करते हैं कैर कुमटिये से। फिर है ये आलू की सब्ज़ी, ये है जर्रे वाले पकोड़े, ये है कैरी की लौंजी, साथ में बूंदी का रायता भी देख ही रहे होगे, फ्रेम में आ गया तो चलो इसको भी बता ही देते हैं। ये है कैरी और मिर्ची की सब्जी, गुड़ का हलवा देख पा रहे हो अब स्क्रीन के ऊपर। फ्रूट क्रीम देख के तो बिल्कुल मन के अंदर भूख लग गई होगी। तो अब ये देख लो, भूख बढ़ाने के लिए आगे पड़े हैं दही बड़े, मेरे फेवरेट, बाहर कहीं नहीं खाता। ये है करबा, ये है राब, और बीच में भी भाई सिर्फ एक चीज़ नहीं है, ये जो अंदर बेचारा छुप रहा है ना, ये तिकोना वाला पराठा है। ऊपर है कोरमे का पराठा यहाँ पे ये जो है, और ये है नॉर्मल वाली पूड़ियाँ। तो भाई थाल सज चुका है, बस अब खाने का इंतज़ार है। तो फटाफट से खाते हैं इसे। और तुम लोगों ने क्या सोचा था बस ख़त्म हो गया? इनकी बिना कुछ ख़त्म नहीं होता है, ठीक है। ये वो चीज़ें जो एक बार शुरू हो जाती है ना, हाथ नहीं रुकते, मुंह नहीं रुकता। ये देख लो यार, तले गुले कहते हैं जिनको हम। ये है सेवे, ये है आलू की चिप्स, खींचिया और सलेवड़े। भाई साहब ये देख लो, ये मैच देख रहे हो भाई, किसी भी होटल या रेस्टोरेंट में ये स्वाद कभी नहीं आ पाएगा। देख लो एक फ्रेम में कितना मतलब स्वाद छुपा है। ब्लॉग को हम यहीं पे एंड कर रहे हैं और मैं चाहूंगा कि हमारा जो कल्चर और ट्रेडिशन है ना, आगे से आगे हम बचपन से यही देखते हुए बड़े, और आगे से आगे मैं चाहूंगा कि सब जने इसको कैरी फॉरवर्ड करें, क्योंकि ये मौके कुछ ऐसे होते हैं ना
कि बहुत ही मतलब मजा आ जाता है। मुझे तो बहुत मजा आ जाता है। आप लोगों को ऐसे जब त्योहार छोटे मोटे आते हैं घर पर, सब कुछ इतना सब कुछ बनता है, कैसा लगता है नीचे कमेंट करके बताना मत भूलना। और इस वीडियो को मैं यहीं पे एंड करूंगा क्योंकि मुझे भूख भी लग रही है और हाथ में इतना टेस्टी खाना लिए खड़ा हुआ हूँ। सो एंड में जैसा कि मैं कहता हूँ कि डू वट एवर यू वांट टू डू मैन, बट डोंट ट्रबल योर मदर मैन। मदर को ट्रबल करोगे तो ये देखो ये सब कुछ नहीं मिलेगा। मिलते हैं नेक्स्ट ब्लॉग में, बाय।